नमस्कार, मैं वैद्य आर.एस. वर्मा आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल वैद्य आर.एस. वर्मास ट्रू आयुर्वेदा में। मैं पिछले 50 वर्षों से आयुर्वेद की सेवा में संलग्न हूं एवं पारंपरिक रूप से वैद्य हूं। जड़ी बूटियों एवं आयुर्वेद के गहन अध्ययन, प्रयोगों, हजारों रोगियों पर आजमाए हुए नुस्खों एवं अपने 50 वर्षों के अनुभव का लाभ आपको मिले, यही मेरा प्रयास है। आज के वीडियो में मैं हिक्का रोग, हिक्कप्स ट्रीटमेंट, बार बार हिचकियां आना, हिचकी रोग का आयुर्वेदिक उपचार लेकर प्रस्तुत हुआ हूं। आप मेरे वीडियो को ध्यान से देखें एवं वीडियो में बतलाए गए उपाय अपनाएं, आपको निश्चित रूप से लाभ प्राप्त होगा। मेरा वीडियो अच्छा लगे, उपयोगी लगे तो अपने मित्रों और रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें एवं इसी प्रकार के अन्य वीडियो प्राप्त करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देवें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। हिक्का रोग, बार बार हिचकी आना, हिचकी रोकने का आयुर्वेदिक उपाय। औषधि अथवा उपाय: छोटी पीपल अथवा लेंडी पीपल 20 ग्राम लेवे, आंवला 20 ग्राम, सौंठ 20 ग्राम, बाल मिश्री 60 ग्राम। उपरोक्त समस्त औषधियों को पृथक पृथक लेकर खलबट्टा अथवा मिक्सी में पीसकर बारीक चूर्ण बना लेवें एवं साफ डिब्बे में सभी को मिलाकर रख लेवें। सेवन विधि: अब प्रतिदिन 2 ग्राम सुबह शाम शहद के साथ मिलाकर चाट लेवें। सामान्य हिक्का रोग में यह औषधि लाभदायक है। परहेज: तंबाकू एवं तंबाकू से बने समस्त पदार्थ, मांसाहार एवं शराब, सभी प्रकार के ऑयली फूड, मैदा एवं बेसन के पदार्थ। पेट साफ रखें एवं पेट साफ रखने हेतु हमारे वीडियो में बताए गए उपाय अपनाएं। समस्त पेट खराब करने वाले, कब्जियत करने वाले खाद्य पदार्थों का परहेज रखें। नोट: अन्य रोगों हेतु शीघ्र लाभ के लिए आप हमारे द्वारा आयुर्वेद की ओरिजिनल पद्धति से निर्मित औषधियाँ डाक से भी मंगवा सकते हैं। इसके लिए आप अपनी समस्या का संपूर्ण विवरण लिखकर हमें ईमेल करें। ईमेल एड्रेस है vaidyars1950@gmail.com पर करें। अब आप मोबाइल पर भी संपर्क कर सकते हैं। कॉल करें शाम 6 बजे से 8 बजे तक। मोबाइल नंबर है 9340021647। आज की वीडियो में यहीं तक। अगले वीडियो में फिर एक नई शारीरिक समस्या के समाधान के साथ आपके सामने प्रस्तुत होऊंगा। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और मेरे वीडियो को ध्यान से देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो के अंत में आपसे एक रिक्वेस्ट है, इसी तरह के अन्य वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर देवें एवं वीडियो को लाइक करें, शेयर करना ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन समय पर मिल सकें।